हेलो दोस्तों, लेकर आ गया हूँ एक और न्यू ज़बरदस्त वीडियो। तो दोस्तों, आज ये वीडियो हमारे एक सब्सक्राइबर की रिक्वेस्ट पर मैं बना रहा हूँ। तो आप सभी को इस वीडियो को लास्ट तक देखना है ताकि आपको जो है कॉन्सेप्ट समझ में आ जाए। तो आज इस वीडियो में हम बताने वाले हैं कि हम कैसे ऑडियो में वीडियो में साउंड इफेक्ट लगा सकते हैं। तो ज़्यादा जानने के लिए वीडियो को लास्ट तक देखना और फ्रेंड वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपका कोई भी सवाल है तो कमेंट बॉक्स खाली है भैया, वहाँ पे जाके आप पूछ सकते हैं, हमें सजेशन दे सकते हैं। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को एक बार ज़रूर से विजिट करें, क्योंकि वहाँ पर अलग अलग प्लेलिस्ट बनी हुई है। तो वहाँ पर जाकर आप कुछ भी सीख सकते हैं, ठीक है। ऑडियो वीडियो एडिटिंग करना सीख सकते हैं और भी काफ़ी कुछ चीज़ें हैं। व्हाट्सएप के फीचर है, इंस्टाग्राम के फीचर है, सभी के बारे में आप फुल से जान सकते हैं, ठीक है। तो एक बार आप हमारे इस चैनल पर विजिट ज़रूर करें। अगर आप यूट्यूब पर जाकर सर्च करेंगे डिस्कस फॉर ब्लाइंड तो भी आपको हमारा चैनल मिल जाएगा। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में सिस्टम लॉन्चर कैमरा अपने ऑडियो में साउंड इफेक्ट लगाना सीखेंगे। BSNL mode blind people games तो Ludo सबसे पहले हम ऑडियो लैब एप्लीकेशन ओपन कर blind लेते हैं। drop audio lab ऑडियो लैब permission request audio play ads play games merge tap and record reverse voice add text to speak add SFX। तो ऑडियो लैब एप्लीकेशन आपको प्ले स्टोर में मिल जाएगी। यहाँ पर एक ऑप्शन आता है एड एफएक्स, ठीक है। डबल टैप करेंगे, ओपन हो रहा है। refresh audio gallery album art audio out album audio up album audio out album art with gun album art recorded audio list album art recorded underscore audio underscore 12 underscore 21 तो underscore 40 home। ये जो है बहुत ज़्यादा बोलता है, तो ये मेरी रिकॉर्डिंग है ऑडियो में, इसमें साउंड इफेक्ट लगाऊंगा। L4935B album artist 49com audio list album art recorded underscore audio codec does not match audio extension converting audio to correct this issue 77% add sound effect preparing home। तो ये अपने फॉर्मेट में Add sound कन्वर्ट कर रहा है, ठीक है, क्योंकि हो सकता है वो कोई दूसरे फॉर्मेट में होगा तो MP3 में इसमें कन्वर्ट कर लिया है। तो सबसे पहले हम जो है कॉन्सेप्ट समझते हैं कि साउंड इफेक्ट में लगाना कैसे है, ठीक है। जैसे कि मैंने बोला कि आज की इस वीडियो में हम ये बताने वाले हैं। तो अगर मुझे बताने वाले हैं, ठीक है, अगर उसके बाद मुझे कोई साउंड इफेक्ट लगाना है, ठीक है, तो सबसे पहले उस साउंड इफेक्ट पे डबल टैप कर दूंगा। तो चलिए सबसे पहले हम देख लेते हैं। मैं एक यहाँ पे साउंड इफेक्ट आपको लगा कर बताऊंगा। navigate up ads record play उससे पहले हम साउंड इफेक्ट की वॉल्यूम यहाँ पे देख लेते हैं। audible music 50% 50% मैं थोड़ी कम कर लेता हूँ, आप अपने हिसाब से देख सकते हैं। 45 40 35 35% में रख लेता हूँ। play play तो मैं सबसे पहले ऑडियो को प्ले कर लेता हूँ। नमस्कार music volume 75 68 62 56 50 ठीक है, अब ये ऑडियो जो है हमारा प्ले हो चुका है। अब हम साउंड इफेक्ट देखेंगे। music volume 37 point कि आप देख करके चौंक जाएंगे, बहुत ही स्पेशल फीचर है। music volume 50 अगर आप 56 को अपडेट नहीं किया है तो अपडेट कर लो फटाफट से, boo boo क्योंकि ये फीचर बहुत ही कमाल का है। तो मुझे अगर यहाँ पे साउंड पे लगाना है तो मैं डबल टैप करूँगा। तो आखिर तक वीडियो को जरूर देखना, आपको सब पता चल जाएगा कैसे आप मतलब उस फीचर में ऐसा क्या है जिसके बारे में वीडियो बना रहा हूँ। फीचर है भैया बहुत। तो मैंने ये इफेक्ट लगा दिया। तो सबसे पहले हम music हमारे explosion evil laugh melody volume duck duck messages drum ठीक है boo boo कर लेते हैं। boo boo YouTube recreate ठीक है, आपको अगर साउंड इफेक्ट लगाना है तो पहले डबल टैप करेंगे। कि उस साउंड इफेक्ट अगर हटाना है तो भी डबल टैप करेंगे, वरना वो लगातार उस ऑडियो में लगता रहेगा, ठीक है। Point oh. हम Beep beep. ओपन नहीं करेंगे।
Discuss tag for switch. Applause. Accounts. किसी और अकाउंट में साइन कर लेते हैं पहले। Awam. ठीक है, तालियों की आवाज से मैंने डबल टैप किया, चालू हो गई, डबल टैप किया तो हट गई। Boo boo. चलो ये वाला ओपन कर, आगे देखते हैं। Drum. Duck. Evil laughy. Explosion. Fail. Falling. अब मैं ये लगाना चाहता हूँ, ठीक है। YouTube. Subscription. अब हम हमारा जो YouTube चैनल है वो खोलेंगे। Today. Videos. Selected. ठीक है, तो मैंने दोबारा डबल टैप करके हटा दिया। Gun. अब मैं गन वाला लगाना चाहता हूँ, ठीक है। Action menu. Discuss tag for blind. Go to chat. Discuss tag for blind. ठीक है, इसको आपको हटाना पड़ेगा वरना पूरे ऑडियो में यही लगी रहेगी, ठीक है। Heartbeat. हाँ, मुझे इसे लगाना है तो डबल टैप करूंगा। चलिए हम ये वीडियो ओपन कर लेते हैं। अब हटाऊंगा। ओके, Owl. आज इस वीडियो में हम बताने वाले हैं कि Illuminati. अगर आप किसी और Owl. अब मैं इसे लगा देता हूँ। मान लो आप इंग्लिश का वीडियो देख रहे हो, ठीक है, और आपको उसमें कुछ समझ में नहीं आ रहा, तो यूट्यूब तो आप बस अगर आप जितना लगाना चाहते हैं उतना लगा सकते हैं, लेकिन यहाँ पे साउंड पे काफी कम है ना। 31 music volume 56 50 43 30. ओके, तो देखते हैं अब आगे। Forest. Heavy wind. Forest. अब यहाँ पे फॉरेस्ट आ गया है। अगर आप कोई स्टोरी बना रहे हो या कुछ ही बना रहे हो तो आपको अगर उसके पीछे बैकग्राउंड में आप चाहते कि फॉरेस्ट का बैकग्राउंड लोगों को मतलब सुनाई देना चाहिए कि हाँ भाई ये रियल में फॉरेस्ट में है, तो इसका लगा देते हैं हम भी। ठीक है, चिड़ियों की आवाज आएंगी, इसको दोबारा हटा देते हैं। अब ये लो हटा दिया। Flashback. अब ये फ्लैशबैक है। Denied. Clownborn. Campfire. अब ये आग का जो साउंड इफेक्ट है, अगर आप ऐसा कुछ मतलब लगाना चाहे तो लगा सकते हैं। Ghost breathe. ये गोश्त का साउंड है। ठीक है, अगर आप किसी लैंग्वेज का वीडियो देख रहे हो, अगर आपको समझ तो ऐसे यहाँ पे कई सारे साउंड इफेक्ट है। हमारा जो ऑडियो वो चल रहा है, हम जहाँ चाहे वहाँ लगा सकते हैं। लेकिन जैसे कि मैंने बोला हेलो दोस्तों, तो आपको अगर हेलो दोस्तों के बाद में कोई साउंड लगाना है तो आपको उसी साउंड इफेक्ट पर डबल टैप कर देना है तो वो लग जाएगा, और आपको हाथों से हटा भी देना है, वरना फिर पूरे ऑडियो में वही लगा रहेगा। तो ये कॉन्सेप्ट है साउंड इफेक्ट का। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। पहले हम इसे पॉज कर देते हैं, तो आप उसके बाद आपको जितने साउंड इफेक्ट लगाने मैंने आपको लगाकर बता दिए और उसका कॉन्सेप्ट भी बता दिया। तो वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक की कमी यार बिल्कुल नहीं होनी चाहिए, क्योंकि आप वीडियो बनाने में काफ़ी मेहनत लगती है। और इस वीडियो को अपने दोस्तों तक शेयर ज़रूर कर दें। और अगले वीडियो में अगर आप कमेंट करेंगे तो हम ये भी बताएंगे वीडियो में आप साउंड इफेक्ट कैसे लगा सकते हैं, वो भी किसी और एप्लीकेशन के थ्रू, है ना। वहाँ पर आपको काफ़ी सारे साउंड इफेक्ट मिल जाते हैं, मतलब बहुत ज़्यादा, और वो बिल्कुल फ्री एप्लीकेशन है। ठीक है, वीडियो में तो आप ज़रूर बताइएगा, अपने सजेशन हमें टाइम टू टाइम आप ज़रूर दें। तो मिलते हैं दोस्तों किसी और इंटरेस्टिंग वीडियो में। जो लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। वीडियो काफ़ी लंबी हो गई है लेकिन समझाने में टाइम तो लगता है। तो मिलते हैं किसी और वीडियो में।